अब आगे चलते हैं, देखते हैं क्या दिखाई देता है। और ये साफ सफाई। देवी भगवान और यहाँ है तोते की सारी प्रजातियाँ। वही कहाँ है, वो वहाँ दिखाई दे रहा है। बहुत ही गजब का लग रहा है, जैसे लग रहा है कि पेंट पूरा किया हुआ है, नीला और पीला से पेंट किया हुआ है, लेकिन इसका नेचुरल रंग है, ये नेचुरल कलर है। पूरी हरियाली के साथ ये जो है ये पूरा शीशे से पैक है। ये देखो ये रखा हुआ है, ये देखो ये 300 टन के हमें सब में एक ही है। आगे क्या ना ये उन दोनों का घर बना हुआ है, जैसे लग रहा है। आवाज़ क्या गजब की है, आवाज़ सुनाई दे रही है, ध्यान से सुनो तो आवाज़ सुनाई देगी। ये यहाँ खाली है। ये इनके बारे में जो भी जानकारी है इंक्लूड की गई है यहाँ पर, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। ये भी खाली है। ये अफ्रीकी तोता, अफ्रीकी तोता जाली पे ही चल रहा है। ये अफ्रीकी तोता अफ्रीका से लाया गया है और यहाँ पर रखा गया है।
कहीं से भी, अफ्रीका से, अमेरिका से, कहीं से भी जो चीज़ है, ये काला मुर्गा। देसी मुर्गा तो नाम सुना था, लेकिन ये काला मुर्गा, काले मुर्गे के बारे में ये देख सकते हो। तोते की नई नई प्रजातियां हैं और देखते हैं छोटे छोटे पक्षी बर्ड। यहाँ पर क्या है, वो उन लोगों को पीने के लिए मटके जैसा गोल गोल पानी रखते हैं। ये कौन सा जानवर है, यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है ये कौन सा जानवर है। मोर की आवाज़ सुनाई दे। ये जितने पंछी दिखाई दे रहे हैं गांव में हमारे बीच रहा करते थे ये सब पहले, आज के 10 साल पहले ये जैसे एकदम लुप्त प्राय हो गए। कोई पालना नहीं चाह रहा है, कोई इनकी सुरक्षा नहीं करना चाह रहा है, तो ऐसे ही पिंजरा बना बना कर रखा जाता है और पर्यटन के लिए इनको यूज किया जाता है। लेकिन एक तरफ से ये इनके जीवन के लिए गलत है मेरे हिसाब से, क्योंकि इनको खुला छोड़ना चाहिए। ये खुले आसमान के पंछी है। और ये मुर्गे का देखो, वाइट मोर पहली बार देख रहा हूँ। और वो डिब्बे के अंदर बैठा है ना। वो ऊपर जाके बेचारा डर के बैठा हुआ है, देख रहा है कि उससे बड़े बड़े जानवर खुद ही आए हुए हैं। ये पक्षी है भाई, जानवर नहीं है। हवा डाल लगती है। ये विदेशी है क्या पाला? हाँ विदेशी है। काम कर जाए। ये भी खाली है, ये भी खाली है, ये भी।
चिड़ियाघर में कुछ नए पक्षियों को भी देखने का मिला कि नहीं मिला, बताओ ज़रा कमेंट करके।